वेलकम बैक टू कुकिंग विद हर्ष। आज हम बनाने जा रहे हैं कुकीज़। तो चलिए शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे हम एक पहले बाउल लेंगे, उसके अंदर डालेंगे 1/4 अनसॉल्टेड बटर। अब हम इसके अंदर डालेंगे 1 कप पाउडर शुगर और इसको अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। ये अच्छे से बीट हो चुका है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर 1/2 कप बेकिंग पाउडर, अ पिंच ऑफ सॉल्ट एंड 3/4 कप मैदा छान लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसके अंदर डालेंगे 1/2 टेबलस्पून वेनिला एसेंस। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर डालेंगे 1/4 कप चोको चिप। अब हम इसको 1/4 कप मिल्क के इस्तेमाल से इसका एक डो बना लेंगे। ये रेसिपी हम ओवन के इस्तेमाल से बनाने वाले हैं, इसलिए हमने ओवन को प्रीहीट पे रख दिया है। अब हम इसमें एक ओवन की प्लेट लेंगे और जो हमने डो बनाया था उसको कुकीज़ की शेप में धीरे धीरे बनाकर रख देंगे। हमारी सारी कुकीज़ गोल होकर रेडी हो चुकी है। अब हम इसको चोको चिप्स 2-3 चोको चिप्स से गार्निश कर देंगे। हमारी सारी कुकीज़ गार्निश हो चुकी है। अब हम इसको ओवन में रखेंगे 200 डिग्री सेल्सियस 12 मिनट के लिए। तो देखिए हमारी कुकीज़ बेक हो रही है। बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है। तो देखिए ये हो चुकी है। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी कुकीज़ रेडी है। देखिए ये कितनी कुरकुरी और ब्राउनिश बनी है। तो फ्रेंड्स, ये थी कुकीज़ की रेसिपी। तो आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।